ये छोटी सी चीज आपके ट्रैवल का गेम बदल देगी। ये है रेनीस्मी की फोल्डिंग इलेक्ट्रिक केटल। कंपैक्ट, पावरफुल और फुल ट्रैवल फ्रेंडली। सिर्फ 5 मिनट में पानी बॉईल करो। चाय हो, कॉफी हो या मगी, सब कुछ रेडी कहीं भी। 600 मिलीलीटर कैपेसिटी, 600 वॉट्स पावर और फूड ग्रेड सिलिकॉन बॉडी, सेफ भी और स्मार्ट भी। फोल्डिंग डिजाइन का मतलब इजीली बैग में फिट हो जाती है। होटल, ट्रेन या ऑफिस, जहां भी हो, ये तुम्हारे काम आएगी। और हाँ, ऑटो शट ऑफ और बॉयल ड्राई प्रोटेक्शन भी मिलता है। अब स्मार्ट लोग वेट नहीं करते। नीचे दिए गे बाय फ्रॉम अमेजॉन बटन पर क्लिक करें और तुरंत ऑर्डर करें।